तो फिर कार्ड का क्या कर रहे हो वो रिकॉर्ड हो रहा है अच्छा कार्ड दिया हुआ हां वो इधर फसा हुआ था ना क्या वो तो आराम से बैठ गए और आएंगे कमाल है यार मैं मतलब आप इधर रेस्ट क्यों नहीं आए आप लोग तो। सॉरी सॉरी रखीम बसम रखीम <laughs> मुझे अपनी बात करने से पहले तारीख का वो वाक़ याद आ गया जब नबी करीम वसल्लम के हाई मोहब्बत रखने वाले हमजा रदी अल्लाह तला कुफ़ार और मुश्रकिन के लम से जातियों से उनकी हक़ की आवाज़ दबाने के लिए अपने अल्लाह की तरफ़ देखा और कहा कब हमें यह इजाजत मिलेगी कि हम तलवार उठाएं इंसाफ के हसूल के लिए वो पकार अल्लाह ने सुनी और उसको को इजाजत मिली आज मैं अपने वकला के साथ अपने सेनेटर के साथ मुल्क की सारी माँ और बहनों के साथ अपनी आर्म फोर्सेस की उन माओ के साथ जिनकी कोक से मेरी आर्मी और आईएसआई आई के जवानों ने जन्म लिया वो अपने मुल्क की सरहदों की हिफाजत भी कर रहे हैं और उन्होंने ये आजम किया है कि मुल्क के अंदर वह हमारी इज्जत नामूज के चौकीदार होंगे आज मैं उनकी आवाजों के साथ अपनी आवाज मिला के परवरदिगार तेरी के दरवाजे क्यों नहीं खुलते क्यों मुझे इंसाफ नहीं मिलता क्यों पाकिस्तान की मां को इंसाफ नहीं मिल रहा इससे बढ़कर बड़ी अदालत कौन सी है इनसे बढ़कर बड़े जजेस कौन से हैं किस जगह में इन सारी बेटियों का इन सारी माओं का मुकदमा लेके जाऊं अल्लाह, तूने तो सूरत नूर के अंदर ये फरमाया कि अगर किसी के घर पे जाओ तीन बार दस्तक दो अगर इजाजत न मिले तो वापस चले जाओ तूने तो खानदान के बच्चों को भी मना किया जब अजवाजी जिंदगी जिसकी तूने इजाजत दे ही है तो वहां घर के बच्चे भी नहीं आ सकते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो चादर चार दीवारी के तकदस की यहां तक बात की ए मेरे अल्लाह अगर दूसरे के घर में कोई झांकेगा तो सख्त से सख्त से ज्यादा मर्तकब होगा मेरी बहनों मेरी बेटियों पाकिस्तान और पूरी दुनिया के तूल अर्ज में सुनने वालों मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ वकला का सहाफियों का दानश्वरों का रिटायर का हर माँ और बेटी का और खास कर मालूम नहीं मेरी आम फोर्सेस की वो ख़वातीन जिनके पास मेरा नंबर नहीं था किस किस जरिए से उन्होंने ये पैगाम भेजा कि आम फोर्सेस की आईएसआई की माएँ और बेटियाँ आपके सामने शर्मिंदा हैं पाकिस्तान में रहने वालों में अपने बेटों को अपनी बेटी को ज्यादा वक्त नहीं दे सका क्योंकि नान नफका की जंग के अंदर 16-16 घंटे काम करता था आज देखें जिस आजम से मैं खड़ा हूं मेरी हिचकियां भी बंद हैं और मेरे आंसू भी बंद हैं इसलिए कि मुकदमा में अपना नहीं अपनी हलाल की बीवी का नहीं बल्कि पाकिस्तान की हर मां का और हर बेटी का लड़ रहा हूं बिकट थकल मेरा तरीकेकार ये था जब भी मैं डिनर पे जाता था अपनी तीन मासूम तितलियों को सामने बैठाता था फिर पूछता था डिनर करते करते कि उनका दिन कैसे गुजरा वीकेंड पे उनकी दादी मां और वो तीनों नाश्ता एक जगह करते थे कल सुबह वो नहीं थी कारी साहब आए थे आयरा जो तुम्हें कुरान पढ़ाते थे जब तुम सर पर दोपट्टा डालकर किरत करती थी तो तुम्हारे हाथ पर चांद तारा बनाता था तुम मेरे पास आती थी और तो मैं वो तुम्हारे चांद तारे के कारी साहब की हुए। उस चांद तारे को चुमा करता था पोती हो खुदा का शुक्र है मेरी कौम की बेटियों अल्लाह का शुक्र है तुम्हारी जान को खतरा था अल्लाह का शुक्र है कि तुम अपने दादा के इस मुल्क से हिजरत करके चली गई हो उस जगह चली गई हो जहाँ इंसाफ़ है जहाँ इंसानियत है जहाँ पे बच्चों पे हाथ उठने वाला उनको टोंमें देने वाला उनकी आंखें निकाली जाती हैं उन जालमों को ज़मीन के नीचे से उखाड़ के सामने लाया जाता है और उनको इंसाफ मिलता है बाजवा साहब मैं आपका शुक्र अदा करता हूं कि आपने अपने रास के ज़रिए जो पैगाम भेजा कि मुझे इंसाफ मिलेगा मैं सवाल करता हूं कि कब मिलेगा इसलिए किसी जगह पे दस दिन पहले मैंने बड़ी आसान सी बात की थी मेरे ख़ानदान की और मेरे तो आपके ख़ानदान के मरासम हैं मैंने आपकी एक्सटेंशन के अंदर बैसीत वफाकी वजीर पार्लिमानी अमूर भी करदार अदा किया और मैं कोई सियासत करने यहाँ नहीं आया न सियासी बात करता हूँ न पहले की है मैंने तो सिर्फ इतनी गर्ज की थी कि एफ आई ए के एक असिस्टेंट डायरेक्टर अयास को जी एच क्यू में बुला लें और उससे सच उगलवाएं कि किसके कहने पर पाकिस्तान के सेनेटर के एक ट्वीट करने पे आपने मुकदमा दायर किया किसके कहने पर मेरे घर पे रेड किया गया किसके कहने पर घर के अंदर तशद हुआ किसके कहने पर आयाज असिस्टेंट डायरेक्टर गाड़ी चला रहा था और तीन नामालूम शख्सियात कौन थी जिन्होंने घर से लेकर साइबर ब्रांच इस्लामाबाद एफआईए के उस पुलिस स्टेशन तक एक घंटा सवा घंटा या डेढ़ घंटे के अरसे के अंदर तशदद और इंसानी हकूक़ की धजियाँ उड़ा दी रस्ते में कौन सी जगह उन्होंने मुझे उतारा जबरदस्ती बेलबास किया वहाँ जो कुछ मैंने सुना इतनी सी दरख्वास्त थी इतना बड़ा जुल्म क्या पाकिस्तान का मेरी आर्मी की बच्चियां और बीवियां जो हर घर में मेरी आवाज को सुन रही हैं अपनी मां को और अपने बाप को इंसाफ देने के लिए उठ नहीं खड़ी होंगी बाजवा साहब आज वही शैतान नफ्स लोग एक जेली इदारे के इंतहाई ताकतवर लोग जो आइन से भी और कानून से भी बालातर हैं आज वो ये अफवाह फैला रहे हैं कि वो वीडियो जो मेरी बीवी को भेजी गई जो मेरे बेटे को भेजी गई वो जेली है बाजवा साहब मैं ये लफ्ज अदा करने से पहले मर क्यों नहीं जाता लेकिन मरने से पहले मुझ पर कर्ज है मेरी उन तमाम पाकिस्तान की ग्यारह करोड़ बच्चियों बेटियों माओ और बहनों पर मैं उस कर्ज को अदा करने के लिए कह रहा हूँ वरना मेरी जबान जवाब दे चुकी है जो वीडियो मेरी बीवी को और मेरे बेटे को भेजी गई है उसमें चंद इजाफी चीज़ें इन दरिंदों ने डाली हैं बाकी वो बिल्कुल असली है और वो कोयटा में मेरी उन दो रातों के दरमियान में बनाई गई है बाजवा साहब ये एक पाकिस्तान की माँ और पाकिस्तान के एक बाप की कहानी है इसलिए इंसाफ के आने में देर नहीं होनी चाहिए उस जगह के बारे में किस्म किस्म के बयान है मैं जब वहाँ गया तो मैं सेनेट के चेयरमैन का मेहमान था ये जगह मुझे बताया गया वहाँ काम करने वालों ने कि यहाँ सरकारी अफसर और उनके खानदान वाले भी आते हैं और जजेस के लोग भी उनके खानदान वाले भी और उनके मेहमान भी यहाँ ठहरते हैं वो जगह फेडरल लाज वन कोटा और इन शाह जब अदालत खुलेगी तो मैं उस जगह पर इनको लेके जाऊंगा लेकिन बाजवा साहब उस वक्त तक ये चंद सौ अफराद जो मेरी ना आर्मी की इज्जत की तर्जमानी करते हैं और ना आई एस आई प्रोफेशनल लोग हैं वो ये उनकी तर्जमानी नहीं करते ये ताकतवर गुंडे जिन्होंने मुल्क के हर इदारे को इन्हीं हरकत की वजह से ये ठेकों में शामिल हैं ये बड़े बड़े घापलों में शामिल हैं ये दौलत बनाते हैं और मुझे ये लफ्स अदा करने में शर्म महसूस होती है कि ये किस माँ से पैदा हुए हैं किस माँ ने इनको जन्म दिया है इसलिए कि मैं अपने खानदान के हर उस आर्मी के अफसर और सफाई से वाकिफ हूँ जिसकी इज्ज़तदार माँ ने उनको जन्म दिया है उनका खानदानी इस्लूब देखें उनका एक दूसरे के साथ खानदान का मिलना देखें तो इंसान को ताजब होती है लेकिन ये 600-700 सात सौ अफराद किस आइन और किस कानून और किस इंसानी और दीनी रवायात के ताबे हैं जो इतने ताकतवर हैं कि कोई लफज भी अदा नहीं कर सकता बाजवा साहब ये ट्वीट तो मैंने 12 अक्टूबर को की थी 13 अक्टूबर की सुबह गैर इंसानी सलूक और तशद जो किया गया क्या ये भेड़िए उससे भी मुतमिन नहीं हुए कि उन्होंने एक माँ और एक बाप के तकदस को पामाल किया ये भेड़िए हसफी आदत हर ताजर के पीछे हैं हर इन्वेस्टर के पीछे हैं बोर्ड तमाम सियासी लीडरान के पीछे हैं और यही काम करते हैं मैं तो आज से छह महीने पहले किसी भी और जगह जब से हमारी हुकूमत खत्म हुई है मैं अपनी बीवी को नहीं लेके गया और मुझे पूरा यकीन था कि जो मुझे मेहमान ठहरा रहा है जिस जगह ठहरा रहा है वो बड़ी इज्जत वाली है वहां कौन पहुंच सकता है किसने उस बलोच की इज्जत को तार तार किया इसलिए मैं सादक संजरानी साहब आपसे कहता हूं कि आप कस्टोडियन हैं पाकिस्तान के पार्लियामेंट के सबसे बड़े ईवान के आपका काम मेरी बेटियां जो सेनेट में बैठी हैं मेरी बहनें जो सैनर में बैठी हैं और मेरे भाई शादीशुदा जो हैं उनकी इज्जत की हिफाजत करना है ये कुर्सी आने जाने वाली चीज है अपनी बलोच रवायात को पाकिस्तान की रवायात को अपने दीन की रवायात को न छोड़ो आज अगर तुम ये इस्तीफा दोगे और तुम्हें मेरे अख्लाक का मेरे दीनी इकदार का मैं बहुत गुनागार हूँ मेरी दीनी इकदार का इलम है कि उनचास साल मेरे शादी को हो गए उनचास साल तुम्हें चाची की इज्जत का तकदस का भी ख्याल है मेरे अल्फाज आगे नहीं कि क्या बयान करूं किस बात की ताकीक के लिए आपने ये कमेटी जो है नाम कमेटी बनाई है क्या वो असली वीडियो जिसका बाज ऐसा सही नहीं बाकी बिल्कुल दुरुस्त और सही है मैं अपने मेंबरान के साथ वो शेयर कर सकता हूँ इस अदालत के सामने शेयर करूंगा इसलिए कि मेरी माँ मेरी बीवी इनकी बहन है ये अमीन है इंसाफ दिलाने वाले और मैं बताऊंगा उसको इस अदालत को कि उसका कौन सा ऐसा दुरुस्त है और कौन सा दुरुस्त नहीं मैं बताऊंगा इस अदालत को कि क्यों मैं कहता हूं क्यों मेरी बीवी कहती है कि कोयटा का वाकिया है लेकिन यकीन करो मेरे मुल्क के लोगों ये जालम इतने ताकतवर हैं कि अगर मेरे सीसीटीवी कैमरा उसकी सारी फुटेज और बैकअप को लेकर जाकर सारे सबूत ख़त्म कर सकते हैं तो मुझे वसूक से कहने दीजिए उस कमरे की उन्होंने ईंट से ईंट अभी तक बजा दी होगी उस कमरे की ईंट से ईंट बजा दी होगी कितने ताकतवर हैं मेरे बैरूनी मुल्क पाकिस्तानियों सुनो इकतीस अरब की आप साल के अंदर भेजते हो जिसमें मैं और मेरे खानदान के अफराद भी शामिल हैं ताकि ये मुल्क नीचे नगर है बाजवा साहब क्या मसाज ये काम कर सकता था कोयटे में इंडिया की एजेंसी का क्या क्या रा ये काम कर सकता था कि स्वाति के पीछे उन दो रातों में अगस्त की इतनी महफूज जगह जाकर उसकी जाति निजी और हलाल की जिंदगी की वीडियो बनाएं ये हमारे उन मुख्तर इदारों के उन छो सात सौ अफराद का कारनामा है जो मुझसे नहीं मैं तो आज जिस हालत के अंदर खड़ा हूं मैं तुम्हारी आर्मी की उस हर माँ का हर बेटी का आई एस आई की हर उस बेटी का महाफज बनकर यह आवाज़ पूरी दुनिया में पहुंचा रहा हूं कि मेरी आर्मी को बदनाम न करो मेरी आई एस आई को न बदनाम करो ये आई एस आई के नाम पर चंद ताकतवर गुंडे हैं जिन्होंने मुल्क के हर इदारे को मफलूज बनाकर रख दिया है फाइलें बनाई हैं सच्ची या झूठी, वीडियोस बनाई हैं जिसकी वजह से आज जिस तरह मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की हर इंसाफ की आवाज को दबाने के लिए यही काम हो रहा है और मैंने इतना तो बड़ा कदम इसलिए लिया है कि मुझे अपनी मौत की फिक्र नहीं मैं अदालती उजमा के बाहर आपको ये बताना चाहता हूं मुझे जहर दी जाएगी या यही ताकतवर लोग मुझे गोली मारेंगे लेकिन मेरी हक की आवाज को गैरत की आवाज को नफरत की आवाज को गुस्से की आवाज को पाकिस्तान के तारीख का मरख इन शाल लिखेगा ये जिंदा जावेद होगा कि हाँ इस मुल्क का एक सपूत जो छब्बीस साल में हिजरत करके मुल्क से गया दो हजार एक के अंदर आया इस मुल्क के बड़े बड़े ईवानों में उसने तर्जमानी की इलाक के साथ ईमानदारी के साथ और अल्लाह ताला की हिफाजत के साथ आज अगर वो इन चंद सौ लोगों की गलाजत का निशाना है तो फिर कौन सी माँ अपने खामत के साथ दोपट्टा पहनकर किसी होटल में इस किस्म के महफूज लाजिज के अंदर रात बसर कर सकती है यह है मेरा सवाल और यह है मेरा